घर पर टेस्टी टेस्टी नमकीन बनाने के लिए पहले एक कटोरी में 2 अंडा, 3 ग्राम ईस्ट पाउडर, 20 ग्राम चीनी और नमक डाल के अच्छे से मिला दो। फिर उसमें 250 ग्राम मैदा और 15 ml ऑयल डाल के अच्छे से मिला के एक डो तैयार कर लो और फिर 2 घंटे के लिए रेस्ट पर रख दो। फिर बाहर निकाल के हाथों से थोड़ा गूंद के बेलन के मदद से आयताकार रोटी बेल के चक्कू के मदद से पहले लंबा लंबा काट लो। फिर उससे छोटा छोटा हिस्सों में कुछ इस तरीके से काट लो। फिर फ्राइंग पैन में सजाकर दोनों तरफ धीमी आंच पे सुनहरा भूरा होने तक फ्राई कर लो। फिर रेडी हो जाएंगे हमारे टेस्टी टेस्टी नमकीन।